वालेकुम जी। आज मैं आपके लिए बेलारिस ट्रैक्टर का कंट्रोल वाल लेकर आया हूँ 510 मॉडल का। ये स्पेशली हमने 510 मॉडल के लिए तैयार करवाया हुआ है। ये चेक करें। ये इसकी जो टोपी है ना, ये टेपर टाइप बनी हुई है। और जो नॉर्मल रूटीन में सेल हो रहा है वो उसकी टोपी थोड़ी सी गोल होती है। ये भी बड़ी चलने वाली आइटम है। किसी भाई दोस्त को या दुकानदार भाई को ये इस आइटम की ज़रूरत हो तो वो हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ये इस तरह थैली में पैक होके आता है। इसको रबड़ रिंग चढ़ा हुआ है। ये चेक करें। ये अच्छी क्वालिटी का रबर रिंग चढ़ा हुआ है। और साथ में इसके साथ ये स्प्रिंग भी आता है। स्प्रिंग की क्वालिटी भी चेक कर लें आप। किसी भाई दोस्त को इस आइटम की ज़रूरत हो या बेलारिस ट्रैक्टर की किसी भी आइटम की ज़रूरत हो तो वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर नोट कर लें, 032347433324। अल्लाह हाफिज़।